नमस्कार, मैं हूँ लीना और मैं आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे कुशल मंगल होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आपके सपोर्ट के लिए, आपके ब्यूटीफुल कमेंट्स के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। और किसी भी डिटेल्स रिगार्डिंग पर्सनल बुकिंग्स या फिर मेरे इंग्लिश चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मैं इस वीडियो का कोई स्पेसिफिक टॉपिक तो नहीं रखूँगी, पर जो मेरी इच्छा है वो मैं ज़रूर व्यक्त करूँगी कि मैं ये जो वीडियो है बटुक भैरव जी के नाम से उनको ग्रैटिट्यूड ऑफ़र करते हुए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। सो ये मेरा एक तरीका है उनको ग्रैटिट्यूड और उनको थैंक यू कहने का ऑन अ पब्लिक प्लेटफॉर्म। सो धन्यवाद श्री बटुक भैरव जी। आपकी रीडिंग स्टार्ट करते ही ना मुझे ऑलरेडी बहुत स्ट्रांगली कुछ चीज़ें चैनल हुई और बहुत गौर से इस चीज़ को आप सुनिएगा, क्योंकि आगे आने वाले टाइम में आप अपनी लाइफ में अप्लाई करोगे इन चीज़ों को। ये रीडिंग शायद मैं ये नहीं कहती कि आपको देखिए, लोगों को ना एक मिसकंसेप्शन है कि टैरो बस एक फॉर्च्यून टेलिंग का ज़रिया है। नहीं, टैरो इज़ अ बिग थिंग रिगार्डिंग स्पिरिचुअल लेसन्स। ये आपको बहुत हद तक स्पिरिचुअली अपनी जर्नी को अंडरस्टैंड करने में हेल्प करता है। आपको एज ए ह्यूमन स्पिरिचुअली अप लेवल करने में, आपको अपने आंसर्स ढूंढने में हेल्प करता है बहुत हद तक। ये सिर्फ एक फॉर्च्यून टेलिंग का ज़रिया नहीं है। ऑफ कोर्स अगर एक रीडर स्किल्ड है, एक रीडर एक्सपीरियंस्ड है, डेवलप्ड है अपने स्किल्स में, अपनी एबिलिटीज़ में, वो आपके लिए प्रिडिक्ट भी कर सकता है, नॉट अ प्रॉब्लम देयर। बट वन शुड अंडरस्टैंड टैरो रीडिंग इज़ नॉट जस्ट अबाउट फॉर्च्यून टेलिंग। ओके, इसी नोट पे मैं आज रीडिंग को शुरू करूँगी। जो मुझे चीज़ें चैनल हुई एंड द विजन्स आई गॉट बिफोर दिस रीडिंग, बहुत स्ट्रांगली मैंने धूमकेतु का नाम चैनल किया एंड माँ धूमावती का नाम चैनल किया। ओके, और मैंने ये चीज़ बहुत स्ट्रांगली चैनल की कि आगे चल के आप धन अर्जित करोगे, लेकिन हियर इज़ द कैच। ये धन, वेल्थ जो आप एकत्रित करोगे ना, जो धन आप अर्जित करोगे अपने पास, ये मुद्राएं नहीं हैं, ये करेंसी नोट्स नहीं हैं। दिस इज़ योर विजडम दैट इज़ गोइंग टू बी योर वेल्थ। सो हियर, यहाँ पे जिस वेल्थ की मैं परिभाषा आपको देने वाली हूँ, या जिस वेल्थ की रेफरेंस मैं यूज़ कर रही हूँ, बेसिकली ये आपकी विजडम के बारे में बात कर रहा है। वेल्थ हमेशा मुद्राएं या फिर करेंसी नोट्स, गोल्डन नगेट्स, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट। ओके, वेल्थ कई बार आपकी सूझबूझ होगी, आपकी बुद्धि होगी, आपकी सद्बुद्धि होगी। अगर आपको मैं करोड़ों रुपए लाके दे दूं बट आपके अंदर बुद्धि नहीं है, आपके लिए वो भी मिट्टी खाक बराबर है। सो देखिए, धूमकेतु का मतलब क्या होता है हमारे मिथोलॉजी में। आप कोई भी ग्रंथ उठा के जो भी आप स्टोरीज पढ़ते हो, उसमें वो बस एक घटित घटना की तरह कि हाँ भाई ये हो गया, उसका बस उतना ही लिमिटेशन नहीं है। वो हमारे लिए पर्सनली अप्लाई करता है। आप उसको अपने जीवन में उतार सकते हैं उस स्टोरी को। ओके, आपके जीवन के बहुत सारे पहलू होंगे, फेजेस होंगे, जहाँ पे कभी किसी पर्टिकुलर तरह की मिथोलॉजिकल रेफरेंस आपके लिए फिट बैठेगी, आप वहाँ से एक सीख ले सकते हैं। सो धूमकेतु अक्सर स्मोक को रिप्रेजेंट करते हैं, कोई ऐसी चीज़ जो इल्यूजन है। एंड माता धूमावती, जो कि 7वीं महाविद्या हैं, दशों महाविद्या में से, ऐसा कहा जाता है माँ धूमावती का संकेत या आगमन यूजुअली तब होता है जब प्रलय का वक्त हो, जब किसी चीज़ का विनाश करना हो। विनाश
when something is at the edge of destruction, कोई चीज डिस्ट्रक्शन की तरफ बढ़ रही है, कोई चीज विनाश की तरफ बढ़ रही है, तो माँ धूमावती का आगमन होगा। सो ऐसा कहा जाता है कि माँ धूमावती अगली एस्पेक्ट ऑफ द सोसाइटी को रिप्रेजेंट करती हैं। अगर आप उनका पिक्चर देखेंगे, उनकी आइडल या जो भी मतलब उनका जो पोर्ट्रेट देखेंगे आप, नॉट आइडल सॉरी, आप देखेंगे उनकी जो काया है वो एक ओल्ड लेडी को रिप्रेजेंट करती है। शी इज़ अ विडो एज वेल, उनके हस्बैंड नहीं है, शी इज़ अ विडो। और उनका एक तरीके से आप पिक्चर देख के कह सकते हैं कि पॉवर्टी है, ठीक है, वो बहुत अच्छी कंडीशन में नहीं बैठी हैं वहाँ पे, ऐसे नहीं कि सोने का तख्त है उस पर बैठी हैं और स्वर्ण मुद्राओं से नहीं। शी रिप्रेजेंट्स द अगली एस्पेक्ट ऑफ थिंग्स, जो लाइफ की चैलेंजेस होती है, पॉवर्टी, मेंटल इलनेस, हमारी लाइफ की कोई भी नेगेटिव एस्पेक्ट जो होता है, उनका प्रेजेंस पता है क्या दिखाता है कि आपकी लाइफ में विपत्ति का भी जब समय होगा ना, तब भी डिवाइन आपके साथ है। चाहे आप खुशी के पलों में बैठे हो, चाहे आप बिल्कुल विपत्ति के पलों में हो, डिवाइन का प्रेजेंस हमेशा आपके साथ है। डिवाइन हमेशा आपको दिशा देगा उसमें। सो माँ धूमावती की बोलते हैं ना, जब कोई सिद्धि, अगर वैसे तो यूजुअली नहीं करते ज़्यादातर लोग, कहा जाता है कि जो आउटकास्ट होते हैं सोसाइटी के, जिन्होंने सोसाइटी से एक तरीके से संन्यास ले लिया या जिनका कोई परिवार नहीं है, यूजुअली वैसे लोग उनकी साधना करते हैं। और उनकी साधना खास करके आपको एडवांस्ड लेवल ऑफ लर्निंग देती है कि चैलेंजेस आपकी लाइफ में जो हैं, उस चैलेंज से ऊपर उठने की क्षमता, उस चैलेंज को विजडम, अपनी सद्बुद्धि से ऊपर उठने की क्षमता जो है, उससे आपकी वो उनको उनकी ब्लेसिंग आपको वो विजडम और वो नेक्स्ट लेवल नॉलेज देती है। प्लस उनकी आराधना प्रोटेक्शन के तौर पे भी बहुत स्ट्रांगली, जैसे आपको बहुत ईवल फोर्सेस से, बहुत नेगेटिव एनर्जी आपको लाइफ में जब तंग करती है, तो कई बार उनकी तपस्या या उनकी आराधना भी की जाती है, पूजा की जाती है उनकी, स्ट्रॉन्ग नेगेटिव एंटिटीज को हटाने के लिए अपनी लाइफ से या एनर्जीज को। सो जब मैं इनका कनेक्शन बना रही हूँ ना, ये जो 3 मुझे डॉट्स मिले आपकी रीडिंग स्टार्ट करते वक्त, धूमकेतु, माँ धूमावती, और फिर जब मुझे वो वेल्थ वाला मैसेज चैनल हुआ कि आप वेल्थ एकत्रित करोगे, पर ये वेल्थ स्वर्ण मुद्राएं नहीं होंगी, ये वेल्थ करेंसी नोट्स के बारे में, ये वो नहीं है। दिस इज द वेल्थ दैट रिप्रेजेंट्स योर विजडम, आपकी सद्बुद्धि। जैसे हम कहते हैं ना, विनाशकाली विपरीत बुद्धि, अगर आप सही टाइम पे भी सही बुद्धि नहीं होगी तो इट डजंट मेक सेंस। आपके पास दुनिया का सारा धन अर्जित हो जाए, आपके पास दुनिया का बेस्ट से बेस्ट चीज़ें आ जाएं, जैसे भगवान इंद्र का एग्जाम्पल मुझे याद आ रहा है। वो देवताओं के राजा हैं, बट उन्होंने बहुत सारे ऐसे, आप उनकी स्टोरीज अगर पढ़ेंगे तो उन्होंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें की हैं इनसिक्योरिटी में, क्योंकि अगेन सद्बुद्धि का इस्तेमाल ही नहीं किया उन्होंने, जिसके चलते ही क्रिएटेड न्यू ट्रबल्स। जबकि उनके पास सब कुछ है, ही हैड द पावर, उनके पास पावर था, वो देवताओं के राजा हैं, उनके पास पावर है, सब कुछ है, उसके बावजूद बुद्धि नहीं सही अगर होगी तो आप बहुत कुछ गलत कर बैठोगे। तो यहाँ पे जैसे ना संकेत किया जा रहा है आपको कि अब ऐसा वक्त आने वाला है ना, क्योंकि माँ धूमावती चैलेंजिंग टाइम को भी रिप्रेजेंट करती हैं। जैसे कि मैंने कहा, उनका आगमन प्रलय, अगेन आई एम नॉट सेइंग कि 1 महीने में धरती विनाश हो जाएगी, मैं ये नहीं कह रही, लेकिन उनका कई बार आगमन, या उनका आगमन बेसिकली प्रलय के वक्त को रिप्रेजेंट करता है। टावर मोमेंट्स, विनाश होना ज़रूरी है। फिर शिवजी, जैसे कहते हैं ना, जब तक शिवजी उनका ग्रहण नहीं करेंगे, शिवजी जब किसी चीज़ का विनाश नहीं करेंगे तो नई क्रिएशन उत्पन्न नहीं होगी।
सो किसी चीज़ को क्रिएट करने के लिए विनाश होना भी ज़रूरी है। सो यहाँ पे कहीं ना कहीं इन दोनों मैसेजेस में ना एक कनेक्शन है, अगर आप ध्यान से गौर से समझें इस चीज़ को। चैलेंजिंग टाइम्स में आपका वेल्थ क्या है? आपकी विजडम होगी, आपकी सद्बुद्धि आपका वेल्थ बनेगा। तो यहाँ पे गौर किसी चीज़ पे करना है जो आपको एक इल्यूजन के परे देख के समझना पड़ेगा। धूमकेतु, वो बैरियर जो है, इल्यूजन का बैरियर, किसी चीज़ को उसके परे देख के आपको सद्बुद्धि से काम लेना है, वही आपकी वेल्थ बनेगी आगे चल के, क्योंकि चैलेंजिंग टाइम्स में वही आपके काम आएगा। सो लेट्स गो अहेड। इसी नोट पे मैं रीडिंग को स्टार्ट करती हूँ। थैंक यू स्पिरिट्स। Oh, okay. I love this. Look, Empress, the moment I cut the deck, and then Chariot. Energy is beautiful, by the way. It's giving me the energy of like, sorry, I forgot मैं हिंदी चैनल पे हूँ। ये जो एनर्जी है ना, ये ऐसी है कि वाओ, मानसिक लड़ाई, 5 of Swords, your mental battle. It's like खुद की ईगो से ऊपर उठना, खुद की कई बार होता है ना कि हमारी ही बुद्धि हमें होल्ड बैक करके रखती है। कई बार हम खुद अपने दिमाग में, कई बार ऐसा होता है। इस चीज़ को आप अगर थोड़ा सा गौर करके सोचें, हम कई बार खुद को पहले जज कर लेंगे ये सोच के कि नहीं, मुझे ये नहीं करना, शायद दुनिया इसको एक्सेप्ट ना करे, या लोग मुझे ऐसे समझ लें, या लोग सोचे कि भाई इसको क्या हो गया। कई बार हम खुद अपने रास्ते में बाधा बन जाते हैं। ओके, सो यहाँ पे देयर इज अ वेरी क्लियर इंडिकेशन ऑफ, जैसे किसी का बुरा समय ना यहाँ पे वेल्थ में कन्वर्ट हो गया। और पता है ये वेल्थ क्या है? आपकी बुद्धि, आपका विजडम, आपकी नॉलेज। और आगे चल के इसके बेसिस पे आप बहुत कुछ क्रिएट करोगे। इसके बेसिस पे आप, जैसे होता है ना कई बार आपकी स्टार्टिंग ऑफ द लाइफ में इतनी सफरिंग होती है। मैंने ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स देखे हैं अपनी लाइफ में कि एक पर्सन है जिसने चाइल्डहुड से या अपने बहुत कम उम्र की उसने बहुत चैलेंजेस देखे अपनी लाइफ में। और फिर एक वक्त आता है जब वो जैसे जैसे एज में आगे बढ़ता है, फिर आगे अपनी लाइफ बढ़ाता है, फैमिली लाइफ में आता है, स्वयं की अपनी फैमिली बनाता है। तो चीज़ें जो होती है ना कि जो हार्डशिप्स उस पर्सन ने खुद देखी हैं, वो बिल्कुल इंश्योर करता है कि मैं आगे चल के जो मेरी आने वाली जनरेशन है उसको ये चीज़ों का ज्ञान पहले से हो। अगर मान लीजिए आप एक पीएचडी, मैं जस्ट एक एग्जांपल के तौर पे इसको यूज गिव मी अ मोमेंट। जैसे आप एक पीएचडी होल्डर हैं या आप एक डॉक्टर हैं, फॉर दैट मैटर, एग्जांपल के तौर पे, तो आपको कुछ चीज़ों की बहुत अच्छी नॉलेज है। ठीक है, आप एक मेडिसिन एक्सपर्ट है मान लीजिए, तो आप अपने आगे चल के आपकी जो जनरेशन होगी या आपके आसपास जो आपके लव्ड वंस है, आप उनको बेटर नॉलेज दे सकते हो। आपकी प्रेजेंस के चलते आपकी विजडम की बेनिफिट वो भी ले सकते हैं ना आपसे। अगर आपको इतनी बुद्धि है, इतना नॉलेज है कि अगर ऐसा करते हैं तो इसका हेल्थ पे बुरा इम्पैक्ट आता है, ऐसे करते हैं तो ये चीज़ हमारे दिमाग पे असर करती है, से फॉर एग्जाम्पल, तो ये नॉलेज जब आपके पास, भले ही आपको परिश्रम हुआ हो, आपको एफर्ट लगा हो, आपने पेन देखा हो, बट ये जो आपने अब इकट्ठा किया है ना, ये अब आपकी वेल्थ बन गई है जो आगे चल के आप खर्च करोगे। और ये ना सिर्फ आपके काम आएगा और बल्कि आपके आसपास के लोगों के काम आएगा और उनको भी ऊपर उठाने में मदद करेगा ये। ब्यूटिफुल एनर्जी बाय द वे।
ओ माई गॉड, व्हाट। मैं यहाँ पे, मुझे ऐसा लगता है ना, बहुत सारे ऐसे लोगों से बात कर रही हूँ जिनका जेन्युइनली एक स्पिरिचुअल पर्पस है, बिकॉज हायरोफान का कार्ड है। इनको बहुत हद तक ना एक स्पिरिचुअल टीचर की तरह देखा जाता है इस हायरोफांट को, जो स्पिरिचुअली बहुत वाइज है, जिसके पास ज्ञान और एक्सपीरियंस बहुत है। ठीक है, तो आप इसे पर्सनल लाइफ में अपने अप्लाई कर सकते हैं। मैं ये नहीं कहना चाहती कि ओके सब कुछ यहाँ पे सबका स्पिरिचुअल ही पर्पस होगा, बट आप लाइफ को स्पिरिचुअल वे में हर एरिया में जी सकते हैं। आप भले ही आप काम के मायने में कुछ भी करते हो, लाइफ को जीने का एक स्पिरिचुअल तरीका भी होता है। चाहे आप कोई भी काम करते हैं, कैसा भी आपका डीलिंग्स है लोगों के साथ, दैट डजंट मैटर। ओके, सो यहाँ पे जो बार बार एक विजडम की एनर्जी इतनी स्ट्रॉन्ग है ना, इट्स लाइक आई एम टॉकिंग टू पीपल हु हैव गॉन थ्रू अ लॉट इन देयर लाइफ। मुझे ऐसा महसूस हो रहा है यहाँ पे किसी को लेफ्ट लेग में या फिर आपके लेफ्ट पैर के घुटनों में या तो आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है, इंजरी हो रखी है, या आपके लिए कॉन्फर्मेशन साइन हो सकता है। मुझे अपने विजन में एक टेम्पल दिख रहा है जिसके बाहर ना एक हाथी का बहुत बड़ा स्टैचू है। आप बहुत जल्द एक ऐसे प्लेस में जाने वाले हैं शायद। वाओ, व्हाट। मुझे लगता नहीं मुझे ज़्यादा कार्ड्स की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे। लुक, आपके लिए कार्ड जो आया वो है 8 ऑफ, आई एम सो सॉरी, आई एम होल्डिंग इट रिवर्स, आई एम सॉरी। आया या अपराइट ही था। 8 ऑफ पेंटिकल्स एंड बॉटम ऑफ द डेक इज 8 ऑफ कप्स। 8 की एनर्जी बहुत स्ट्रांग है। 8 को सैटर्न का नंबर भी कहा जाता है। 8 इन्फिनिटी। इन्फिनिटी को अक्सर ना विजडम के सिंबल की तरह भी देखा जाता है। लेसन्स ख़त्म नहीं होंगे। यू आर लिटरली ऑन अ लूप, एक के बाद एक लेसन्स। ये लूप है, ख़त्म नहीं होगा। इट्स लाइक दिस। जैसे मेरा ये टैटू है, आई डोंट नो ये इट्स लाइक अ लूप। आपकी जो स्पिरिचुअल जर्नी है ना, वो एक स्ट्रेट पाथ नहीं है कभी भी। देयर आर लूप्स। आप आगे जाओगे फिर पीछे आओगे, फिर आगे जाओगे फिर पीछे आओगे। अगर आप भगवान की उपासना करते हैं, साधना करते हैं, आप रोज़ क्यों करते हैं? इट्स लाइक जैसे आप रोज़ खाना खा रहे हैं, बॉडी को रोज़ खाना चाहिए। सिमिलरली आपको अगर आप साधना करते हैं भगवान की, आप उनसे कनेक्शन बनाना चाह रहे हैं, इट्स अ कॉन्टिन्यूअस एफर्ट। ये नहीं कि आपने एक दिन पूरा दिन बैठ के कर लिया, हो गया, डन, ख़त्म। इट्स अ नेवर एंडिंग प्रोसेस। नाउ अब मैं आपको एक चीज़ कहूँगी, जब मैं इन कार्ड्स को देख रही हूँ ना, it's definitely screaming spiritual lessons and working on yourself. 8 of Pentacles का कार्ड होता है खुद पे काम करने का कार्ड, when you're working on yourself। और ये आया है 8 of Cups की एनर्जी के साथ, which is again a card of spiritual lessons, spiritual awakening। Very interesting। मुझे यहाँ पे ना आई एम चैनलिंग दिस एनर्जी ऑफ अबैंडनमेंट, जहाँ पे, क्योंकि माँ धूमावती की, मैंने कहीं पे पढ़ा था कि माँ धूमावती का अवतार आया कैसे था बेसिकली। तो एक स्टोरी है किसी तंत्र में कि एक बार माँ भगवती को इतनी भूख होती है, हंगर होती है,
कि वो स्वयं शिव जी को ग्रहण कर लेती हैं और शिव जी की रिक्वेस्ट पे ही फिर वो उनको गैग आउट करती है। तो शिव जी इस बात से क्रोधित होकर ना उनको श्राप दे देते हैं, और जो उनको श्राप दे दिया जाता है कि तुम अब, उनको विडो होने का श्राप मिल जाता है, तब माँ धूमावती का रूप ले लेती है वो। ऐसी एक स्टोरी है किसी तंत्र में। तो फॉर सम रीज़न मुझे ऐसा लग रहा है ना, यहाँ पे किसी के लिए एक स्ट्रॉन्ग परित्याग के चलते, जैसे आपकी लाइफ थोड़ी सी टफ हुई है, ये परित्याग या ये अबैंडनमेंट जिसको हम इंग्लिश में बोलेंगे, ये हो सकता है किसी मैस्कुलिन एनर्जी से आया हो आपकी लाइफ में। आपकी लाइफ में किसी मैस्कुलिन एनर्जी ने, अगेन मैं एनर्जी की बात कर रही हूँ, मैं जेंडर की स्पेसिफिकली बात नहीं कर रही, तो आपकी लाइफ में किसी मैस्कुलिन के परित्याग की वजह से आपको टफ लेसन्स देखने पड़े अपनी लाइफ में। ये आपके फादर फिगर हो सकते हैं, हस्बैंड हो सकते हैं, आपके घर के कोई मैस्कुलिन फिगर, ब्रदर, कोई भी हो सकता है। तो जैसे ये परित्याग, जैसे किसी ने आपका परित्याग कर दिया, उसके बाद ये टफ लेसन आपकी लाइफ में आया। ओके, इंटरेस्टिंग एनर्जी बाय द वे। What? The cards are coming up in like couples, I mean double, sorry. अब जो एनर्जी मुझे दिखी वो है 6 of Wands and 6 of Cups. Like after this energy of lessons, अगर आप इसे गौर से देखें, ये जो lessons की एनर्जी है ना, challenges and lessons की एनर्जी, उसके बाद आ रहा है 6 of Cups and 6 of Wands। दोनों ही abundance and victory, recognition के कार्ड हैं। ये दोनों एनर्जी इंडिकेट करता है आपकी लाइफ में अब बैलेंस वापस आएगा। जो चीज़ ऑफ बैलेंस हो गई थी जिस भी एरिया में आपकी लाइफ में, जिसके वजह से आप हमेशा से फील करते रहे कि चीज़ें बैलेंस में नहीं जा रही, हर बार मैं कुछ करने जाती हूँ लेकिन अगेन थिंग्स गो द अदर वे। इट्स लाइक नाउ थिंग्स आर कमिंग बैक टू बैलेंस विद द एनर्जी ऑफ 6, नंबर 6। हो सकता है आप नंबर 6 बहुत देख रहे हो। Thank you, spirits. Oops. Wow, again the Hermit. Wow. This is a heavy energy. So many lessons. परित्याग। मुझे अपने विजन में ना कोआला बेयर दिख रहा है। हो सकता है आपको कोआला बेयर दिखे, ये आपके लिए कॉन्फर्मेशन साइन की तरह एक्ट करेगा। There are too many. Wow, another 6 of swords. अब चेंज इन एनर्जी है। Again this card showed up, the Hierophant. The bottom of the deck is Magician. It's like अभी जो आपने ये, ooh fuck, sorry, what? Wow, that connected like boom. Interesting, I get it. ये जो आपका मैजिशियन का कार्ड आया है ना नीचे, इट्स लाइक ये जो आपने वेल्थ एकत्रित कर लिया खुद पे काम करके, अब आप इसके बेसिस पे क्रिएट करोगे। किसी के लिए यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन है कि अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस या जो भी आपने ये ज्ञान अर्जित किया है, किसी के लिए पर्टिकुलर स्किल भी हो सकती है जिसकी नॉलेज आपको है, आपको स्ट्रांगली बोला जा रहा है कि शेयर करो लोगों से, बोलो, बताओ। यूज़ योर थ्रोट चक्रा। सॉरी, डिड आई मूव द माइक? सॉरी। यूज़ योर थ्रोट चक्रा। अपने थ्रोट चक्र का इस्तेमाल करें अपने
एक्सपीरियंसेस को, अपनी नॉलेज को, अपनी स्किल को दूसरों के साथ बांटो। आपको करना चाहिए ये। इंटरेस्टिंग। शेयर योर एक्सपीरियंसेस विथ पीपल। एंड किसी के लिए यहाँ पे ये भी मैसेज है कि थोड़ा सा खुलना सीखो, थोड़ा सा जैसे कहते हैं ना कि आपको आगे चल के बोलना पड़ेगा। अगेन प्लीज़, ये जनरल रीडिंग है, तो अभी इस वक्त आपकी लाइफ में ये सिचुएशन जहाँ पे भी ये मैसेज जहाँ पे भी अप्लाई होता है उस हिसाब से आप अप्लाई करके देख सकते हैं। बट आई एम गेटिंग दिस एनर्जी विद द मजिशियन हियर स्पेसिफिकली, क्योंकि मजिशियन मर्करी की एनर्जी को भी रिप्रेजेंट करता है। ओके, इट मर्करी इज द प्लैनेट ऑफ कम्युनिकेशन। किसी के बर्थ चार्ट में यहाँ पे मर्करी और राहु का कॉम्बिनेशन हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है। मे बी जस्ट अ कॉन्फर्मेशन साइन फॉर समवन वॉचिंग मी। व्हाट? हाई प्रीस्टेस, डैम। Suddenly it's like my body is heating up. This energy is intense, okay? मुझे अपने विजन में ना एक ऑरेंज कैंडल दिख रही है। वाओ। मैंने जैसे ही इस कार्ड को देखा, दिस इज द कार्ड ऑफ 9 ऑफ स्वॉर्ड्स। भागवत गीता में एक पार्ट है जहाँ पे अर्जुन डिनाई करने लग जाते हैं श्री कृष्ण को कि नहीं, मैं नहीं लड़ सकता, ये बैटल मुझे नहीं लड़ना है। फिर कृष्ण उसे कहते हैं कि तुम कर्म करो, तुम समथिंग लाइक दैट, यू नो, लाइक जैसे इट्स लाइक तुम्हारा ये, तुमने अभी तक इतनी हार्डशिप देख ली, इतनी, इट्स लाइक तुमने ट्रेनिंग ले ली, बट जैसा कहते हैं ना, मिलिट्री की ट्रेनिंग ले ली तुमने। अब जब युद्ध का वक्त आया, अब तुम पीछे हट रहे हो। ट्रेनिंग किस ले ली फिर तुमने? इस ट्रेनिंग का महत्व कहाँ रह गया? बिकॉज अब ये जब 9 ऑफ सॉर्ड्स मुझे दिख रहा है ना, इट्स लाइक इंस्टेड ऑफ यूजिंग योर पावर, आपकी ट्रेनिंग में जो इतनी पावर आपने एकत्रित कर ली, ओके, फॉर द लैक ऑफ बेटर वर्ड्स, मैं बस एक एग्जाम्पल के तौर पे ये यूज़ कर रही हूँ ताकि मेरा मैसेज आप तक बेहतर तरीके से पहुँच सके, कॉम्प्रिहेंसिबल हो आपके लिए। तो देखिए, जब ट्रेनिंग ले ली आपने या ट्रेनिंग गो थ्रू करनी पड़ गई आपको, तो अब जब युद्ध का वक्त आया तो पीछे मत हटिएगा। आप अपने आप को कमज़ोर मत समझिए। आपने ऑलरेडी बहुत कुछ देखा है अपनी लाइफ में, ऑलरेडी इतने चैलेंजेस देख लिए हैं आपने। सो डोंट थिंक, ये मत समझना कि आप पावरलेस हैं, ये मत समझना कि कोई कमी रह गई है आपकी प्रेपरेशन में, ऐसा नहीं है। वाओ, अगेन दैट इल्यूजन। आपकी पावर मैजिशियन की है, लेकिन वो इल्यूजन आपको कैसा लग रहा है कि नहीं, मुझसे नहीं होगा। डैम। Let's see. Anything else, spirits? Wow. This is unexpected. ये कार्ड मेरे को लगा नहीं था ये कार्ड आएगा। Knight of Wands. Why the Knight of Wands? I want to clarify that. Why the Knight of Wands? थोड़ा weird है ये. Knight of Wands. Wasn't expecting that. Why the Knight of... Seriously? Wow.
Oh my God. Damn. This reading is. I'm so happy. I feel blessed, honestly, कि मैं रीडिंग कर पा रही हूँ. मुझ में I don't know, it is some energy for sure. स्वयं का नहीं है ये. I'm having this realization. ये मेरे से खुद से तो नहीं आ रहा. Something that I'm channeling for sure. मेरी ह्यूमन कॉन्शियसनेस में इतनी अकल नहीं है. I'm just a human. Knight of Wands and the Death card. इसको Death card ने क्लैरिफाई किया है. Listen. Knight of Wands, फायर की एनर्जी. Death, ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जी. फायर क्या करती है? ट्रांसम्यूट करती है. अग्नि क्या करता है? अग्नि, ऐसा कहा जाता है, अग्नि के 3 स्वरूप होते हैं. एक ऐसी अग्नि जो ट्रांसम्यूटेशन करती है, एक ऐसी अग्नि जो भस्म, जिसको अगेन आप इस बारे में पढ़ सकते हैं, मैं डिटेल्स में नहीं जाऊंगी. खैर, बट ये जो एनर्जी है ना, अग्नि से ट्रांसम्यूटेशन, ट्रांसफॉर्मेशन होना, दिस इज टेलिंग यू बेसिकली अपने अंदर की अग्नि को जागृत करें आप. क्योंकि यही अग्नि, ये जो भूख है ना आपकी. नाइट ऑफ वॉन्ड्स, देखिए इसके बहुत सारे इंटरप्रिटेशन ऑब्वियसली हो सकते हैं डिपेंडिंग ऑन कि आपका स्प्रेड ऑल टुगेदर क्या कह रहा है टैरो का. तो ये जो नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है ना, जो ये अग्नि तत्व रिप्रेजेंट कर रहा है, आपका ये जो पैशन है ना, अंदर की पैशन को जगाना है आपको. अंदर से आप जी रहे, जैसे हम होता है ना, कई बार देखोगे आप, इंसान बस जी रहा है, लाइफलेस बीइंग. आपको लाइफलेस होके नहीं जीना है. जब तक जी रहे हो अच्छे से जियो यार. लड़ो, अगर किसी चीज़ के लिए लड़ना पड़े लड़ो. ये मेरा है, ये मेरी चीज़ है भाई, मैंने इसको हासिल करना है. वो पैशन के साथ जीना. ओके. मुझे नहीं पता आप इस एनर्जी को मैं कन्वे कर पा रही हूँ या नहीं, या जो ये एक इस मैसेज के पीछे की जो लेयर है ना, जो एक डीपर लेयर है, आई एम नॉट श्योर इफ आई एम एबल टू कन्वे दैट, बट अगर आप इसको गौर से समझेंगे, इसका मीनिंग बहुत डीप है. इट्स लाइक आपका जीवन ना अग्नि की भांति होना चाहिए. कि कैसे नहीं होगा, कोई बाधा आएगी तो आई कंज्यूम इट. अग्नि के आगे आप कुछ रख दो, वो कंज्यूम करके उसको एशेज में कन्वर्ट कर देगी. बड़े से बड़ा लकड़ी लाके रख दो, वो कन्वर्ट करके उसको खाक बना देती है. और उस प्रोसेस में जब वो लकड़ी को खाक बना रही होती है, तो उससे जो एनर्जी उत्पन्न होती है, उस एनर्जी में क्या होता है, आप फूड कुक करते हो, पानी उबालते हो, तो उस एनर्जी का जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, उसका हमने यूज़ किया. लाइफ में ऐसे ही चलता है. अपनी लाइफ में ऐसी अग्नि प्रज्वलित करो आप, ऐसा पैशन, इंटरेस्ट. आप लाइफलेस होके जियोगे तो यू आर वेस्टिंग अवे. देखिए, आपको जाना तो है, आज नहीं तो कल कोई ना कोई जाएगा. हम यहाँ पे इमॉर्टल्स की तरह रहने नहीं आए हैं. कोई सिद्धि प्राप्त करके नहीं आया है कि आप नहीं जाओगे. आपका शरीर एक ना एक दिन आप चले जाओगे यहाँ से. सो लाइफलेस होके क्यों जीना है आपको? अपने अंदर की अग्नि को जलाओ और इस अग्नि से खुद को ट्रांसफॉर्म करो. भस्म कर दो जो चीज़ आपके काम नहीं आ रही. आपकी कोई ऐसी बुद्धि जो आपको स्वयं आगे बढ़ने से रोक रही है, भस्म कर दो उस थॉट को. भस्म कर दो उस थॉट प्रोसेस को जो आपको आगे बढ़ने से रोकता है, जो आपको अपना स्वयं को व्यक्त करने से रोकता है. ट्रांसफॉर्म दैट थॉट. अपनी इस अग्नि को प्रज्वलित करके लिव योर लाइफ लाइक दिस मैजिशियन. वाओ. सो मैं यहीं पे इस रीडिंग को एंड करती हूँ. एंड थैंक यू सो मच स्पिरिट गाइड्स. थैंक यू माता. थैंक यू भैरव जी. मैं उम्मीद करती हूँ कि ये रीडिंग आपको इंस्पायर करे.
मैं उम्मीद करती हूँ कि इस रीडिंग के द्वारा कहीं ना कहीं आप जो इंस्पिरेशन या जो क्लैरिटी ढूंढ रहे थे, मैं उम्मीद करती हूँ वो आपको इस रीडिंग से मिली होगी। दोबारा मिलूंगी नए रीडिंग नए टॉपिक के साथ। प्लीज़ अपना ध्यान रखिए एंड ऑल द बेस्ट फॉर एवरीथिंग अमेजिंग कमिंग योर वे। टेक केयर, बाय बाय।